चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हम आज बात करने वाले हैं जो हमारे आम धारणा में सबसे ज़्यादा समस्याएं जो आती हैं, नज़ले की, जुकाम की, उसके साथ खांसी की, सर दर्द की। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं इन चीज़ों का हम आसानी से, जल्दी और परमानेंट इलाज कैसे करें। दोस्तों, हम इसी बारे में आज बात करेंगे कि इसका इलाज बिल्कुल सरल, सामान्य, संभव है, जिससे हमें एक भी पैसा किसी को, डॉक्टर को, वैद्य को देने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। दोस्तों, इसका इलाज हम बताते हैं अभी कि जिस भी मरीज को नज़ला, जुकाम और खांसी है, इस टाइप की जो भी प्रॉब्लम होती है, उसके लिए हमें सिर्फ और सिर्फ एक उपाय करना है। छोटा सा उपाय है दोस्तों। ये उपाय है रात को सोते हुए नाक के अंदर सरसों के तेल की बूंदें डाल के सोने से नज़ला, जुकाम, खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। दोस्तों, किसी को भी अगर खांसी ज़्यादा आती है, बलगम बनती है, तो वो इस उपाय के साथ साथ अदरक और शहद चाट के जीभ के द्वारा बिल्कुल थोड़े थोड़े लेकर सो जाएं और रात को बिल्कुल भी ठंडा पानी ना लें। उससे सेवन करने से सुबह आप बिल्कुल फ्रेश उठोगे, बिल्कुल 100% फ्रेश। धन्यवाद दोस्तों।